नमस्ते, हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर आप लोग मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मैं हूं मीनाक्षी मजूमदार। मैं बेसिकली डांस वीडियोस अपलोड करती थी मेरे चैनल पर, लेकिन ड्यूरिंग में प्रेगनेंसी रिलेटेड भी कुछ वीडियोस अपलोड की हूं। अगर आप लोग फ्री हो, गो एंड चेक एंड गिव योर वैल्यूएबल फीडबैक ऑन माय वीडियोस। सो आज का वीडियो का टॉपिक है इंपॉर्टेंस ऑफ बर्पिंग। बर्पिंग क्यों करते हैं न्यूबॉर्न बेबी के साथ और कैसे करते हैं, ये सब मैं आप लोग से शेयर करने वाली हूँ। सो इम्पोर्टेंस ऑफ बर्पिंग। अगर बेबी बर्पिंग नहीं करती है तो बेबी को क्यों इरिटेशन होता है? जब बेबी फीड लेते हैं उसके साथ मतलब एक्स्ट्रा एयर अंदर चला जाता है तो उसको निकलवाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, नहीं तो बेबी के पेट में गैस होता है, इरिटेशन फील करते हैं, क्राई करते हैं, क्रैंकी होते हैं। और सबसे ज़्यादा डर लगता है चॉकिंग ना हो जाए बेबी को। अगर चॉकिंग होता है तो बेबी को सांस लेने में भी दिक्कत होता है। ऐसे बहुत पेरेंट्स को क्वेश्चन होता है कब तक बर्प करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से 7 to 8 मंथ्स तक बेबी को बर्प करवाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि तब तक बेबी क्रॉलिंग भी स्टार्ट कर देते हैं, बैठ भी सकते हैं। तो बेबी का जो बैक साइड होता है वो ऊपर रहता है, तो इतना प्रॉब्लम नहीं होता है। जो न्यूबॉर्न बेबीज होते हैं जो ब्रेस्ट फीड लेते हैं, इनिशियली वो बर्प नहीं करते क्योंकि वो अच्छे से फीड नहीं ले पाते हैं। मेरी बेटी भी एटलीस्ट 3 to 4 डेज इतना अच्छे से बर्प नहीं कर पाती थी। तो मैं क्या करती थी, मैं उसको ऐसे सीधा करके उसको पीठ में ऐसे ऐसे करती थी। तो मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ मैं मेरी बेटी को कैसे बर्पिंग करवाती हूँ। मैं लेफ्ट हैंड से यहाँ पे पकड़ती हूँ शोल्डर और हेड को लेके, और राइट हैंड को यहाँ पे पकड़ती हूँ। इसके बाद फर्स्ट मेथड है, मैं यहाँ पे उसको उठाती हूँ। दो चीज का बहुत ध्यान देना होता है। यहाँ पे जो उसका नाक जो है अच्छे से रहना होगा, नहीं तो वो बेबी को सांस लेने में दिक्कत होगा, और जो पेट है वो अच्छे से प्रेस होना होगा। अगर प्रेस नहीं होगा तो बर्प ऊपर से नहीं आता है। तो ऐसे यहाँ पे ऐसे करना है। यह फर्स्ट मेथड। सेकेंड मेथड है, आपको बेबी को यहाँ पे ऐसे बिठाना है और राइट हैंड से यहाँ पे पकड़ना है और नीचे से ऊपर करना है। और जो आप इसे पकड़ोगे, ध्यान देना है बेबी का जो नाक जो है, नेक जो है, अच्छे से पकड़ना है। और थर्ड है, मैं बेबी को मेरे लेफ्ट हैंड में ऐसे करके पकड़ती हूँ पेट में प्रेस आने के लिए, और इसके बाद ऐसे ऐसे करना है, तब जाके बेबी बर्प करेंगे। अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस अच्छा लगता है, प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब मेरे चैनल फॉर मोर वीडियोस एंड सपोर्ट वीडियोस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लॉट्स ऑफ लव। बाय बाय। से बाय बाय।